हरदोई में एसपी ऑफिस में उस समय हड़कंप मच गया जब एक युवक राइफल लेकर पहुंच गया और खुद की जान को खतरा बताते हुए हंगामा करने लगा। हंगामा कर रहे युवक को कोतवाली पुलिस असलहे के साथ अपने साथ ले गई। उसे खुद को शिवसेना नेता बताया है। मामला हरदोई के एसपी ऑफिस का है। यहाँ एक युवक राइफल लेकर पहुंचा और हंगामा करने लगा, जिससे अफरा तफरी मच गई। युवक सीधे एसपी के कमरे में घुस गया और खुद को अंकित गुप्ता निवासी इदरीशगंज कोतवाली शहर बताते हुए शिवसेना का पदाधिकारी बताया। युवक ने अपने ही पिता से अपनी जान का खतरा बताया। युवक ने बताया कि यह राइफल उसके ही पिता की है, जिसको लिए वह घूम रहा है। एसपी ने शहर कोतवाल को बुलाकर हंगामा करने वाले युवक को पुलिस को सौंप दिया। तो हमको जमा करने हैं। नहीं तो मेरे पर काम भी करता है। आओ बैठो, हम जेल जाने तैयार, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। नेक्स्ट 9 न्यूज के लिए हरदोई से मोहम्मद आशिफ की रिपोर्ट।